फास्ट ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम। फास्ट ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम इज वन वेयर इन द हाइएस्ट पावर ऑफ एस इन द डिनोमिनेटर ऑफ इट्स ट्रांसफर फंक्शन इज इक्वल टू वन। फास्ट ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम वो कंट्रोल सिस्टम हुंदा जिदे ट्रांसफर फंक्शन दे विच डिनोमिनेटर दे विच जिहड़ी हाइएस्ट पावर कितनी हुंदी है वन, जिदे विच जिदे डिनोमिनेटर दे विच ट्रांसफर फंक्शन दे डिनोमिनेटर विच एस दी हाइएस्ट पावर कितनी हुंदी है वन। ਇਹ ਇਹਦਾ ਬਲੌਕ ਡਾਇਗਰਾਮ ਹੈ ਫਸਟ ਆਰਡਰ ਕੰਟਰੋਲ ਸਿਸਟਮ ਦੀ। ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਆਰ ਇਨਪੁੱਟ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਅਤੇ ਸੀ ਐੱਸ ਤੁਹਾਡੀ ਆਊਟਪੁੱਟ ਹੈ, ਆਰ ਐੱਸ ਇਨਪੁੱਟ ਹੈ। ਤਾਂ ਜੀ ਐੱਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਲਈ? ਵਨ ਓਵਰ ਵਨ ਪਲੱਸ ਐੱਸ, ਵਨ ਓਵਰ ਐੱਸ ਟੀ। ਅਤੇ ਐੱਚ ਐੱਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਮਾਈਨਸ ਵਨ। ਐੱਚ ਐੱਸ ਕੀ ਹੈ? ਯੂਨਿਟੀ ਫੀਡਬੈਕ ਹੈ, ਮਾਈਨਸ ਵਨ ਜਾਂ ਯੂਨਿਟੀ ਫੀਡਬੈਕ। ਤਾਂ ਸੀ ਐੱਸ ਅਪੋਨ ਆਰ ਐੱਸ ਕਾਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਆ ਗਿਆ? ਇਹ ਆ ਜਾਂਦਾ ਜੀ ਐੱਸ ਅਪੋਨ ਵਨ ਪਲੱਸ ਜੀ ਐੱਸ ਐੱਚ ਐੱਸ। ਜੀ ਐੱਸ ਦੀ ਵੈ ਜੀ ਐੱਸ ਐੱਚ ਐੱਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ, ਜੀ ਐੱਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ? ਵਨ ਓਵਰ ਐੱਸ ਟੀ ਓਵਰ ਵਨ ਪਲੱਸ ਜੀ ਐੱਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਵਨ ਬਾਏ ਐੱਸ ਟੀ ਇੰਟੂ ਐੱਚ ਐੱਸ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਹੋ ਗਈ? ਵਨ। ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਵਨ ਓਵਰ ਐੱਸ ਟੀ ਓਵਰ, ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਐੱਸ ਟੀ ਪਲੱਸ ਵਨ ਓਵਰ ਐੱਸ ਟੀ, ਐੱਸ ਟੀ ਨਾਲ ਐੱਸ ਐੱਸ ਟੀ ਕੱਟ ਗਿਆ। ਇਹ ਹੈ ਗਿਆ ਵਨ ਓਵਰ ਵਨ ਪਲੱਸ ਐੱਸ ਟੀ। ਤਾਂ ਸੀ ਐੱਸ ਅਪੋਨ ਆਰ ਐੱਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਆ ਗਈ? ਵਨ ਓਵਰ ਵਨ ਪਲੱਸ ਐੱਸ ਟੀ। ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐੱਸ ਦੀ ਹਾਈਐਸਟ ਪਾਵਰ ਕਿੰਨੀ ਹੈ? ਵਨ। ਤਾਂ ਇਹਦੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਇਹ ਤੋਂ ਹੀ ਬਣੀ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸਟ ਆਰਡਰ ਕੰਟਰੋਲ ਸਿਸਟਮ ਇਜ਼ ਵਨ ਵੇਅਰ ਇਨ ਦਾ ਹਾਈਐਸਟ ਪਾਵਰ ਆਫ ਐੱਸ ਇਨ ਦਾ ਡਿਨੋਮੀਨੇਟਰ ਆਫ ਇਟਸ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਫੰਕਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਵਨ। ਤਾਂ ਇਹ ਫਸਟ ਆਰਡਰ ਕੰਟਰੋਲ ਸਿਸਟਮ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਟੈਸਟ ਇਨਪੁੱਟ ਸਿਗਨਲ ਅਪਲਾਈ ਕਰਕੇ ਦੇਖਾਂਗੇ ਵੀ ਇਹਦੀ ਆਊਟਪੁੱਟ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਯੂਨਿਟ ਸਟੈਪ ਇਨਪੁੱਟ ਅਪਲਾਈ ਕਰਕੇ ਦੇਖਾਂਗੇ ਇਹਦੀ ਆਊਟਪੁੱਟ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਰੈਂਪ ਇਨਪੁੱਟ ਸਿਗਨਲ ਅਪਲਾਈ ਕਰਕੇ ਦੇਖਾਂਗੇ ਇਹਦੀ ਆਊਟਪੁੱਟ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਪੈਰਾਬੋਲਿਕ ਸਿਗਨਲ ਅਪਲਾਈ ਕਰਕੇ ਇਹਦੀ ਆਊਟਪੁੱਟ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇੰਪਲਸ ਇਨਪੁੱਟ ਸਿਗਨਲ ਅਪਲਾਈ ਕਰਕੇ ਇਹਦੀ ਆਊਟਪੁੱਟ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕਰਾਂਗੇ ਵੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਵਨ ਬਾਈ ਵਨ ਕੀ ਹੈ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗੇ ਵੀ ਯੂਨਿਟ ਸਟੈਪ ਇਨਪੁੱਟ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦੀ ਆਊਟਪੁੱਟ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਜਦ ਆਊਟਪੁੱਟ ਟਾਈਮ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿੱਦਾਂ ਵੇਰੀ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਨੈਕਸਟ ਟੌਪਿਕ ਆ ਗਿਆ ਸਾਡਾ ਟਾਈਮ ਰਿਸਪੋਂਸ ਆਫ ਫਸਟ ਆਰਡਰ ਕੰਟਰੋਲ ਸਿਸਟਮ। ਫਸਟ ਆਰਡਰ ਕੰਟਰੋਲ ਸਿਸਟਮ ਸਬਜੈਕਟਡ ਟੂ ਯੂਨਿਟ ਸਟੈਪ ਇਨਪੁੱਟ। ਅਸੀਂ ਫਸਟ ਆਰਡਰ ਕੰਟਰੋਲ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਇਨਪੁੱਟ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ? ਯੂਨਿਟ ਸਟੈਪ ਇਨਪੁੱਟ। ਤਾਂ ਇਹਦੀ ਆਊਟਪੁੱਟ ਅਸੀਂ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਏਗੀ। ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਫਸਟ ਆਰਡਰ ਕੰਟਰੋਲ ਸਿਸਟਮ ਲਈ ਸੀ ਐੱਸ ਪਾਉਣ ਆਰ ਐੱਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਵਨ ਓਵਰ ਵਨ ਪਲੱਸ ਐੱਸ ਟੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਥੋਂ ਸੀ ਐੱਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਾਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਆ ਗਈ? ਆਰ ਐੱਸ ਇੰਟੂ ਵਨ ਓਵਰ ਵਨ ਪਲੱਸ ਐੱਸ ਟੀ। ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿਹੜੀ ਇਨਪੁੱਟ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤੀ ਅਸੀਂ? ਯੂਨਿਟ ਸਟੈਪ। ਤਾਂ ਆਰ ਟੀ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਯੂਨਿਟ ਸਟੈਪ ਲਈ ਕਿੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਵਨ। ਅਤੇ ਆਰ ਟੀ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਵਨ। ਅਤੇ ਆਰ ਐੱਸ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਹੋ ਜਾਊਗੀ? ਵਨ ਬਾਏ ਐੱਸ। ਤਾਂ ਇਹ ਵੈਲਿਊ ਇਹਦੇ 'ਚ ਪੁੱਟ ਕਰ ਦਿਓ। ਤਾਂ ਸੀ ਐੱਸ ਕਾਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਆ ਗਿਆ? ਵਨ ਬਾਏ ਐੱਸ ਇੰਟੂ ਵਨ ਓਵਰ ਵਨ ਪਲੱਸ ਐੱਸ ਟੀ। ਸੋ ਇਜ਼ੀਕਲ ਟੂ ਵਨ ਓਵਰ ਐੱਸ ਇੰਟੂ ਵਨ ਪਲੱਸ ਐੱਸ ਟੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਅਸੀਂ ਲੈਪਲੇਸ ਇਨਵਰਸ ਲੈਣਾ। ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਲਾਉਣੀਆਂ ਪੈਣਗੀਆਂ? ਪਾਰਸ਼ੀਅਲ ਫਰੈਕਸ਼ਨਸ ਲਾਉਣਗੀਆਂ ਪੈਣਗੀਆਂ। ਪਾਰਸ਼ੀਅਲ ਫਰੈਕਸ਼ਨ ਲਾ ਕੇ ਇਹਦਾ ਲੈਪਲੇਸ ਇਨਵਰਸ ਲਵਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਸੀ ਐੱਸ ਕਾਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਆ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ? ਸੋ ਸੀ ਐੱਸ ਇਜ਼ੀਕਲ ਟੂ ਕਿੰਨਾ ਸੀਗਾ? ਵਨ ਓਵਰ ਐੱਸ ਇੰਟੂ ਵਨ ਪਲੱਸ ਐੱਸ ਟੀ। ਤਾਂ ਵਨ ਓਵਰ ਐੱਸ ਇੰਟੂ ਵਨ ਪਲੱਸ ਐੱਸ ਟੀ ਨੂੰ ਕੀ ਲਿਖ ਲਈਏ ਅਸੀਂ? ਏ ਬਾਈ ਐੱਸ ਪਲੱਸ ਬੀ ਓਵਰ ਵਨ ਪਲੱਸ ਐੱਸ ਟੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਬੋਥ ਸਾਈਡਸ ਬਾਏ ਐੱਸ ਇੰਟੂ ਵਨ ਪਲੱਸ ਐੱਸ ਟੀ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰ ਦਿਓ।
क्योंकि असी ए ते बी दी वैल्यू कढ़नी है। जदों इहनू एस इंटू वन प्लस एस टी नाल मल्टीप्लाई करांगे ये किन्ना आजूगा वन, इहनू करांगे तो एस नाल एस कट गया तो ए नाल किन्ना आजूगा वन प्लस एस टी, इहदे नाल वन प्लस एस टी कट गया तो बी नाल किन्ना आ जाएगा एस आ जाएगा। हुण असी ए ते बी दी वैल्यू कढ़नी है, पुट एस इज इकल टू जीरो, एस नू जीरो पुट कर दिओ तो वन इज इकल टू कहदे बराबर आ गया ए वन प्लस जीरो प्लस जीरो, तो वन इज इकल टू कहदे बराबर आ गया ए, ए दी वैल्यू किन्नी आ गई वन आ गई। दूसरा की है, पुट एस इज इकल टू माइनस वन बाय टी, इस फैक्टर नू पुट कर लो जीरो पुट करके एस दी वैल्यू कढ ली, माइनस वन बाय टी इहदे च पुट करिए तो की आ जाएगा वन इज इकल टू, जदों एस की थान पर माइनस वन बाय टी पुट किया तो ए किन्ना होजूगा जीरो होजूगा, प्लस बी इंटू एस की थान पर माइनस वन बाय टी, तो बी कहदे बराबर आ गया माइनस टी दे। असी इस तरह ए ते बी की वैल्यू कढ ली, ए ते बी की वैल्यू की इत्थे पुट कर दिओ, ए ते बी की जदों वैल्यू पुट करते हैं तो सी एस कहदे बराबर आ गया ए ओवर एस, ए की वैल्यू किन्नी है वन ओवर एस, प्लस बी की वैल्यू किन्नी है माइनस टी ओवर वन प्लस एस टी। ठीक है, ये हो गया थोड़ा वन ओवर एस माइनस टी, इतों टी कॉमन ले लो, इतों टी कॉमन लिया कि बन गया एस प्लस वन ओवर टी, टी ना टी कैंसल हो गया तो सी एस इज इकल टू कहदे बराबर आ गया वन बाय एस माइनस वन ओवर एस प्लस वन बाय टी। तो लैपलेस इनवर्स लाओ दोनों पासे, क्योंकि असी सी टी कैलकुलेट करना है। लैपलेस इनवर्स टेकिंग लैपलेस इनवर्स ऑन बोथ साइड्स, दोनों पासे असी लैपलेस इनवर्स लईए, सी एस का लैपलेस इनवर्स कितना हो गया सी टी, वन बाई एस का लैपलेस इनवर्स कितना हो गया वन, माइनस वन ओवर एस प्लस वन बाई टी का लैपलेस इनवर्स कितना हो जूगा ई रेज टू पावर माइनस वन बाई टी इंटू टी। सो सी टी इज इकल टू वन माइनस ई रेज टू पावर माइनस टी बाय टी, ये आ गई थोड़ी आउटपुट। असी इस बाद कैलकुलेट करांगे आर टी कहदे बराबर सीगा वन दे, तो एरर किन्नी आ गई, एरर ई टी इज इकल टू आर टी माइनस सी टी, आर टी की वैल्यू किन्नी है वन, वन माइनस ई रेज टू पावर माइनस टी बाय टी, ये आ गया वन माइनस वन कितना हो गया जीरो, ये हो गया प्लस हो गया ई रेज टू पावर माइनस टी बाय टी, ये आ गई थोड़ी एरर ई टी। अगे असी कैलकुलेट करनी है स्टैडी स्टेट एरर, स्टैडी स्टेट एरर की होंगी है, एरर एट टी इज इकल टू इनफिनिटी, स्टैडी स्टेट एरर की होंगी है एरर एट टी इज इकल टू इनफिनिटी, इट इज डिनोटेड बाय ई एस एस। तो स्टैडी स्टेट एरर कितनी आ गई थोड़ी, तो ई एस एस इज इकल टू कितनी आ गई लिमिट टी टेंड्स टू इनफिनिटी इंटू ई टी, ई टी की लिमिट असी कर देनी है, लिमिट टी टेंड्स टू इनफिनिटी, एरर की वैल्यू कितनी सी ई रेज टू पावर माइनस टी बाय टी। ठीक है, तो ये आ गया ई रेज टू पावर माइनस इनफिनिटी, तो स्टैडी स्टेट एरर कितनी होगी जीरो। तो इस तो बाद असी की है ग्राफ प्लॉट करिए, इनपुट की अप्लाई की असी आर टी सी इनपुट, यूनिट स्टैप इनपुट सी, ये यूनिट स्टैप इधरले पासे ले लिया, टाइम पहला टी जीरो लै लो, सी टी की वैल्यू कढ़ो, सी टी कहदे बराबर आ गया वन माइनस ई रेज टू पावर जीरो, यह क्या वन माइनस वन कितना आ गया जीरो, तो जो टी जीरो है तो सी टी की वैल्यू भी कितनी है, इधर सी टी भी है, सी टी की वैल्यू जीरो है। फिर टी इज इकल टू वन टी लै लो, उस वेले सी टी की वैल्यू कढ़ो, ये आ जाएगी वन माइनस ई रेज टू पावर माइनस टी बाय टी, टी ना टी कैंसल हो गया, वन माइनस ई रेज टू पावर माइनस वन, वन माइनस ई रेज टू पावर माइनस वन की वैल्यू किन्नी होंगी है पॉइंट थ्री सैवन, वन माइनस जीरो पॉइंट थ्री सैवन, तो यह आ गया जीरो पॉइंट सिक्स थ्री।
इत्थे टी ते जो टी है यदि वैल्यू 0.63 मीनस इत्थे जे आ जाएगी 0.63 ये पॉइंट आ गया। फिर टी इज इकल टू किन्ना लै लो टी इज इकल टू 2t उस वेले सी टी की वैल्यू कढ़ो सी टी इज इकल टू आ गया 1 e^-2 ठीक है। तो इस तरह टी इज इकल टू 3t एंड टी इज इकल टू 4t ते जो असी कैलकुलेट करांगे तो सी टी की वैल्यू आ जाऊगी 1 e^-4 ये आ जानी है थोड़ी 0.98। टी इज इकल टू 2t फिर 3t फिर 4t 40 ते जाके किन्नी हो जानी है 0.98 एक दे करीब हो जानी है ते आ तुहाडा इहदा रिस्पोंस बन जाना है ठीक है। दिस इज द रिस्पोंस ऑफ सैकेंड ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम। सी टी टी इज इकल टू इनफिनिटी ते किन्नी हो जानी है सी टी दी वैल्यू एट टी इज इकल टू इनफिनिटी जदों पुट करांगे ई रेट पर माइनस इनफिनिटी 0 हो जू सी टी दी वैल्यू किन्नी हो जानी है 1 हो जानी है ते एरर किन्नी हो जानी है 0 हो जानी है। आ 4t तो जड़ा पहला वाला पार्ट है इनू असी ट्रांजिएंट पार्ट कहने ट्रांजिएंट पार्ट जड़ा 4t तो बाद वाला पार्ट है इनू कहने असी स्टेडी स्टेट पार्ट। दिस इज द टाइम रिस्पोंस ऑफ ए फास्ट ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम सब्जेक्टेड टू यूनिट स्टेप इनपुट। नेक्स्ट हैगा साडे कोले टाइम रिस्पोंस ऑफ फास्ट ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम सब्जेक्टेड टू यूनिट इंपल्स इनपुट। आपां नूं पता फास्ट ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम लई CS/RS दी वैल्यू किन्नी हुंदी है 1/1+ST। इत्थों CS दी वैल्यू किन्नी आ गई RS(1/1+ST। हुण साडा इनपुट सिग्नल किहड़ा है इंपल्स इंपल्स दे विच RT दी वैल्यू किन्नी हुंदी है Δt ते RS दी वैल्यू किन्नी हुंदी है 1 ये वैल्यू इहदे च पुट कर दिओ एक नंबर क्वेश्चन दे विच तां CS कदे बराबर आ गया RS दी थां ते 1/1+ST ये आ गया 1/1+ST। इहदे च T कॉमन लै लो क्योंकि लैपलेस इनवर्स लैणा है S दे नाल कुछ भी लग्या नहीं होना चाहीदा इत्थों T कॉमन लै लिया ये हो गया S+1y T ता टेकिंग लैपलेस इनवर्स जो असी लैपलेस इनवर्स लैने हैं CS दी लैपलेस इनवर्स किन्नी होगी CT ये हो गया 1/T 1 लैपलेस इनवर्स ऑफ 1/S+A किन्ना हुंदा e^-at इत्थे e^ ए दी वैल्यू किन्नी है -1/T(t) सो CT इज इकल टू 1/T(e^-t)। हुण असी इहदा ग्राफ प्लॉट करिए CT दा विद रिस्पैक्ट टू टाइम। एक पासे असी इनपुट लवांगे CT दिस इज द आउटपुट CT हाउ इट वेरीज विद रिस्पैक्ट टू टाइम। टी नू 0 कर दिओ तो CT दी वैल्यू किन्नी आ गई 1/T(e^0 e^0 किन्ना हुंदा 1 तो CT दी वैल्यू किन्नी आ गई 1/T। फिर की है टी नू इनफिनिटी कर दिओ तो CT दी वैल्यू किन्नी आ जाऊगी 1/T(e^-infinity e^-infinity किन्ना हुंदा 0 तो CT दी वैल्यू किन्नी आ गई 0। तां इत्थों ये पता लग गया CT दी वैल्यू जदों 0 सीगी तो किन्नी सीगी 1/T सीगी ये हो गया तुहाडा 1/T ते इनफिनिटी ते जाके किन्नी हो जांदी है 0 ते एक्सपोनेंशियली की है डिके हो रहा है एक्सपोनेंशियली की है डिके हो रहा है इनफिनिटी ते जाके किन्ना हो जांदा है 0 हो जांदा इनफिनिटी ते जाके। दिस इज द टाइम रिस्पोंस ऑफ ए फास्ट ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम सब्जेक्टेड टू यूनिट स्टेप यूनिट इंपल्स इनपुट। इंपल्स इनपुट कहो जी सी इनपुट साड़ी है जो सी आ इनपुट सी RT ते टाइम ये थोड़ी आउटपुट आ गई टाइम दे नाल किवें वेरी करती है। दिस इज द टाइम रिस्पोंस ऑफ ए फास्ट ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम सब्जेक्ट टू द इंपल्स इनपुट। थैंक यू।